हे दोस्तों नमस्कार। मेरा नाम है आर्यन जायसवाल और आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल डियर गुरुजी पर। तो दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट की जो टाइपिंग परीक्षा होनी है उसमें कुछ बदलाव किए गए हैं। जब मैं पहले वीडियो बनाता था और बताता था ये बदलाव हो सकते हैं वो बदलाव हो सकते हैं तो लोग कहते थे कि भाई ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया है, बदलाव नहीं होगा। लेकिन अब आप देख सकते हैं कि कुछ बदलाव तो आपको टाइपिंग के एडमिट कार्ड में देखने को मिला ही होगा। जैसा कि यहाँ पर सबसे बड़ा बदलाव जो ये 4 नंबर पे है, तो ये सबसे बड़ा बदलाव तो यहाँ देखने को मिलता है, क्योंकि अभी तक जितने एग्जाम हुए हैं, एफटीसी का हुआ है टाइपिंग टेस्ट, इसके पहले जो टाइपिंग टेस्ट हुआ था वो ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट हुआ था। मतलब जो मैटर आपको मिलता था वो स्क्रीन पर मिलता था। लेकिन ये 4 नंबर जो दिया गया, इसमें निर्देश दिया गया, ये पढ़ने के बाद तो ऐसा कुछ नहीं लग रहा है, क्योंकि 4 नंबर निर्देश आप ध्यान से पढ़िए तो यहाँ पर लिखा गया है प्रश्न पत्र बंटने के बाद किसी भी अभ्यर्थी को टंकण परीक्षा के मुद्रित अभिलेख में हस्ताक्षर किए बिना परीक्षा केंद्र छोड़ने की अनुमति नहीं है। इतना मतलब, इसका मतलब यह है कि जो आपको मैटर मिलेगा वो एक प्रश्न पत्र के रूप में मिलेगा, यानी कि आपका जो मैटर होगा वो स्क्रीन पर नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ, इसका मतलब बिल्कुल वही है। तो अभी तक जो लोग कमेंट करके बार बार पूछ रहे हैं सर इसको क्लियर करिए, ये ऑफलाइन है या ऑनलाइन है, तो ये भाई इस बार ऑफलाइन होने वाला है। मतलब जो मैटर आपको मिलेगा वो आपको स्क्रीन पर नहीं मिलेगा, आपको वो एक प्रश्न पत्र में मिलेगा और सारी चीज़ें वही है, फ़ॉन्ट वही है और कुछ चेंज नहीं हुआ है। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट निर्देश है जो आपके जानने के लिए इंपॉर्टेंट है वो ये जान लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं 7 नंबर, 8 नंबर, 10 नंबर, तो 7 8 तो वही है। पर अगर हम 9 की बात करें, 10 की बात करें, 11 की बात करें, तो यहाँ पर आप देख लीजिए कि अंग्रेजी टाइपिंग प्रश्न पत्र में 300 शब्दों का एक अनुच्छेद होगा और टाइपिंग में 10 मिनट आपको मिलेगा। इसी तरह हिंदी में आपको 250 शब्दकोश होगा और वहाँ पर भी 10 मिनट आपको मिलेगा। और साथ ही साथ हिंदी और टाइपिंग के लिए केवल अंग्रेजी कीबोर्ड प्रदान किया जाएगा। बस यही इतने इंपॉर्टेंट आपके निर्देश हैं, और तो सारे वही जो इंपॉर्टेंट निर्देश सारे पेपर में दिए जाते हैं वही सब चीज़ें कि आप बैग लेकर मत आओ, ये लेकर मत आओ। तो यहाँ पर जो लोग लड़के पूछ रहे थे बार बार कमेंट करके सर क्या होगा, तो वही 4 नंबर का मतलब यही है कि अब जो आपको मैटर मिलेगा वो आपको स्क्रीन पर नहीं मिलेगा बल्कि आपको प्रश्न पत्र में मिलेगा। तो बस यही जो लोग कमेंट करके बार बार पूछ रहे थे उनके जो डाउट है आई थिंक क्लियर हो गए होंगे। तो बस इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को, इस वीडियो को लाइक करो, और नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो, और भी नए नए न्यूज़ के लिए, नई नई जानकारी के लिए। तो दोस्तों अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।